तो दोस्तों क्या होगा अगर बाइक में ऑयल की जगह 1 लीटर फेविक्विक डाला जाए। इस एक्सपेरिमेंट को किया है मिस्टर इंडियन ने हैकर ने, तो इस वीडियो का क्रेडिट भी इनको ज़्यादा है। वो सबसे पहले 1 लीटर फेविक्विक लाते हैं और इसके बाद ऑयल को निकाल लेते हैं और ऑयल को निकालने के बाद वो उस अंदर फेविक्विक को डालने लग जाते हैं और उसके अंदर फेविक्विक को डालने के बाद वो बाइक को स्टार्ट करते हैं और बाइक को स्टार्ट करते ही कि बिल्कुल फ्री हो जाता है और बाइक का पिछला टायर जाम हो जाता है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दे।